हेलो दोस्तों, हेमकुंड साहिब जी में आप सभी का स्वागत है। हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं और पहुँचते ही यह बहुत खूबसूरत नज़ारा हमारे सामने है। इतना यहाँ का अच्छा मौसम और ये बहुत पवित्र झील, इसमें अभी हम डुबकी लगाने वाले हैं। ये सच में बहुत खूबसूरत है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।